दोस्तों क्या होगा अगर हम 2020 में बने ट्रेन के ट्रैक और 1960 में बने ट्रेन के ट्रैक को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रख देंगे। ये तो हम सभी जानते हैं कि हाइड्रोलिक प्रेस कितना ज्यादा पावरफुल होता है, लेकिन नया ट्रेन के ट्रैक और पुराने ट्रेन के ट्रैक में से कौन सा ट्रैक हाइड्रोलिक प्रेस के सामने टिक पाएगा, चलिए देखते हैं। सबसे पहले 2020 में बने ट्रेन के ट्रैक को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रखते हैं और दोस्तों जैसे ही हाइड्रोलिक प्रेस का वजन इस पर पड़ता है तो लगभग 11.5 टन का वजन पड़ते ही ये ट्रैक पूरी तरह से पिचक जाता है। चलिए अब 1960 में बने ट्रेन के ट्रैक को हाइड्रोलिक प्रेस के नीचे रखते हैं। उससे पहले सच्चे भारतीय वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में जय हिंद लिख देना। और दोस्तों लगभग 90 टन का वजन पड़ने के बाद भी हाइड्रोलिक प्रेस इसका कुछ नहीं बिगाड़ पाए।